आजची व्हिडिओ 3 ऑक्टोबर 2023 फ्रेश व्हिडिओ आहे आज.
100 बजरी के 3 नंग है। इस एंगल में है, एक वाइट है और एक ये है। दोनों के अभी पट्टे है, साइज अभी निकलेगी। तीनों नंग देखो। ये जो दो है ना, वो 4 महीने के ऊपर के होने को है और ये 3 महीने का है। ये वीडियो 3 अक्टूबर 2023 की है भाई। फ्रेश वीडियो है आज की। देखो भाई, ये टोटल सब 30 पैर है। टोटल 7 पैर है मेरे इस कॉलोनी में अंदर, बराबर। ऐसे 8 है, लेकिन ये जो लुटिनो वाली बैठी है ना, इसमें अल्बिनो फीमेल है, वो नहीं देने की है। बाकी सब देखो, ये सब पैर देने की है। देखो ये भी, ये 8 नंबर में अंदर है फीमेल, 2 नंबर में वो है, 10 नंबर में 4 बच्चे हैं, वो 1 नंबर में 4 अंडे हैं। फिर ये वाला जो सामने है बॉक्स, उसमें भी 4 अंडे हैं। वो क्रीम हो और यूविंग वाला इसमें पैर है 6 नंबर में। टोटल 7 पैर है, बराबर। तो सब देने की है। पैसे से चाहिए तो पैसे से, और एक्सचेंज में चाहिए तो एक्सचेंज में, बराबर। आपको जैसे पाए वैसे। ओके। कुछ पैर थोड़ी अंदर बॉक्स में है, इसके हिसाब से आपको नहीं दिखेगी। वही किया है।
जी. ले पकड़ना पकड़ना जी. नहीं ले रहे. ना ना एक भी बन गया तो भी बैठने के लिए जगह नहीं कि मैं डॉक्टर सोच रहा कि मकाऊ का केज उसकी दुकान में है अस्सी बड़ी थी मैं बैग से बड़ा था नीलेश था और एक दो तीन लोग बैठे उसको इनवाइट करने के लिए तो मैं डॉक्टर से बहुत सारा
இது கூண்டு தான். ஹலோ,
अच्छा हुआ जो मुझे बहुत जल्दी पता चल गया कि लाखों रुपए कमाने के लिए डिग्री नहीं, मेहनत जरूरी है।
मैं जो देखा तो वही है क्या नहीं है? नहीं, ये फीमेल है और ये पेयर है। वो है ना? अच्छा वही कह रहे हैं। नहीं, ये पेयर है, ये फीमेल है। हाँ, ये जितने भी अल्बिनो है, अल्बिनो अल्बिनो टू अल्बिनो अल्बिनो ही निकल। ये अभी जो नहीं, अल्बिनो टू अल्बिनो जो है अल्बिनो ही निकले, अल्बिनो नहीं निकलेगा, और स्ट्रैंगल टू अल्बिनो है, इसमें अल्बिनो नहीं निकले। अल्बिनो निकलेगा और स्ट्रैंगल दोनों निकलेगा। निकल। वो स्ट्रैंगल में सिंगल फ्लावर है ना? फीमेल में फ्लावर सिंगल है, लेकिन बच्चे डबल आते हैं। देखा तो जमता होगा तो उठा दो।
है।